तो दोस्तों कैसे हो आप। मेरा नाम है सद्दाम हुसैन और आप देख रहे हैं वाईफाई स्टडी 3.0 यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक लिया एंशिएंट हिस्ट्री से, मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन लिया। टॉप 30 क्वेश्चन मैंने लिया है इस वीडियो में, जो कि आपके किसी भी कंपटीशन एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और ये क्वेश्चन बार बार आपके एग्जाम में रिपीट होते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा। दोस्तों मैं रोजाना इस चैनल पर डेली करंट अफेयर, जीके, जीएस और जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड वीडियो रोजाना अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो अपलोड करें वो सीधे आप तक पहुंचे। तो आइए देख लेते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों ये आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। दोस्तों मैं जो भी क्वेश्चंस आपको बताऊंगा पूरा हो जाने के बाद एक बार फिर से मैं सभी क्वेश्चंस का रिवीजन कराऊंगा, ताकि सभी क्वेश्चंस आपको बेहतर ढंग से याद हो जाए। तो बने रहिएगा आप हमारे साथ। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो जरूर से लाइक करिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड। तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी, याद रखना है आपको, चंद्रगुप्त मौर्य ने। मौर्य तो क्वेश्चन में दिया हुआ है, चंद्रगुप्त आगे लगा देना है आपको। चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की, याद रखना है आपको। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाणक्य को अन्य किस नाम से जाना जाता था। तो याद रखना है आपको, चाणक्य को दूसरे नाम से भी जाना जाता था। अन्य किस नाम से जाना जाता था, विष्णुगुप्त से। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चाणक्य को अन्य किस नाम से जाना जाता था, विष्णुगुप्त से। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था। तो चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था, याद रखना है आपको, चंद्रगुप्त मौर्य का। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य। चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था, चंद्रगुप्त मौर्य का, याद रखना है आपको। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी। तो अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी, याद रखना है आपको, किसने की थी, कौटिल्य की। और इसी से रिलेटेड मैं एक क्वेश्चन आपको और बताता हूं, जो कि अर्थशास्त्र से रिलेटेड है। ये किस पे आधारित है, अर्थशास्त्र की ये जो रचना है ये किस पे आधारित है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए तो ऑप्शन में आपको राजनीतिक दिखाई देगा। तो राजनीति पे ये अर्थशास्त्र की रचना है, याद रखना है आपको। ये अर्थशास्त्र की रचना राजनीति पे है। दोनों बातें याद रखनी है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र के किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है। मैंने अभी आपको बताया किस पहलू पे प्रकाश डाला गया है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र पर किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है, राजनीतिक जीवन पे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखना है आपको, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे, याद रखना है आपको, कहाँ गुजारे, श्रवणबेलगोला में। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे, श्रवणबेलगोला में। कुछ और बातें आपको याद रखनी है। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे, तो मैंने आपको बताया श्रवणबेलगोला में। इन्होंने उपवास के द्वारा अपना अंतिम दिन बिताए थे, इनकी मृत्यु हुई थी, यानी कि उपवास के द्वारा अपना शरीर त्याग दिया था। और यह श्रवणबेलगोला कहाँ पर है, मैसूर में, जो कि कर्नाटक में है। तो सभी बातें याद रखनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राजा की कहानी मुद्रा राक्षस नाटक पर विषय है। किस राजा की कहानी मुद्रा राक्षस नाटक का विषय है। तो याद रखना है आपको, चंद्रगुप्त मौर्य की। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन पे प्रकाश डाला गया है मुद्रा राक्षस पे, याद रखना है आपको। और इसके लेखक कौन है, विशाखा दत्त। मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है, विशाखा दत्त, जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन पे प्रकाश डाला गया है। तो सभी बातें याद रखनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसके दरबार में आया था, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था, याद रखना है आपको, किसके दरबार में आया था, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो याद रखना है आपको, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिका नामक पुस्तक के लेखक कौन है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिका नामक पुस्तक के लेखक कौन है। तो याद रखना है आपको, इंडिका नामक पुस्तक के लेखक कौन है, मेगास्थनीज। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंडिका नामक पुस्तक के लेखक कौन है, मेगास्थनीज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो पसंद आ रही हो तो जरूर से लाइक करिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर लीजिए। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगला वीडियो पाने के लिए। क्वेश्चन है सम्राट अशोक किसका पुत्र था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सम्राट अशोक किसका पुत्र था? तो किसका पुत्र था? बिंदुसार का। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सम्राट अशोक किसका पुत्र था? बिंदुसार का। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? याद रखना है आपको, बृहद्रथ। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ, जिसकी हत्या उसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने किया था। याद रखना है आपको, पुष्यमित्र शुंग ने किया था। जो बृहद्रथ का सेनापति था उसने ही उसकी हत्या की थी। तो मौर्य वंश का अंतिम संस्थापक कौन था? शासक कौन था? सॉरी, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवा नाम प्रियदर्शी था? क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, कोई बात नहीं, समझ में आ रहा है। निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवा नाम प्रियदर्शी था? तो किसका नाम था इस क्वेश्चन में? देवा नाम प्रियदर्शी। याद रखना है आपको, किसका था? अशोक का। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देवा नाम प्रियदर्शी था अशोक का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसमें अशोक का नामोल्लेख हुआ है? तो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किसमें अशोक का नामोल्लेख हुआ है? तो किसमें हुआ है? गुर्जरा में। याद रखना है आपको, इन चारों ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। गुर्जरा में अशोक का नामोल्लेख हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित में से किस धर्म को अपना लिया था? तो कलिंग विजय के दौरान अशोक ने निम्नलिखित में से किस धर्म को अपना लिया था? याद रखना है आपको, बौद्ध धर्म को अपना लिया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कलिंग युद्ध के दौरान अशोक महान ने निम्नलिखित में से किस धर्म को अपना लिया था? बौद्ध धर्म को अपना लिया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस स्थान के निकट प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया था? तो किस स्थान के निकट यानी उसके आसपास में प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया था? पहला ऑप्शन है उदयगिरी, दूसरा है बालासोर, तीसरा ऑप्शन है धौली और चौथा ऑप्शन है बाराबंकी। तो याद रखना है किस राज्य के निकट प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया था? धौली। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि उड़ीसा राज्य में है। दोनों बातें याद रखनी है आपको, किस स्थान के निकट प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया था? धौली में, जो कि अभी उड़ीसा राज्य में है। याद रखना है आपको दोनों बातें। नेक्स्ट क्वेश्चन है सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? तो अशोक का स्तंभ है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? अशोक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? याद रखना है आपको, कौन था? कुणाल। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? कुणाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है सांची का स्तूप किस कला व मूर्ति का निरूपण करता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस एग्जाम में ये आया हुआ है। सांची का स्तूप किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बौद्ध। सांची का स्तूप किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? बौद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या है? तो मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम है पड़। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? पड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो किसने पढ़ा? जेम्स प्रिंसेप ने। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए में सस्पिशन होगा आपको, लेकिन ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन का ऑप्शन मिलता जुलता है। पहला ऑप्शन है जेम्स प्रिंसक, जो कि वो क्वेश्चन का आंसर नहीं है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जेम्स प्रिंसेस।
और ये कब पढ़ा था, इसका समय 1837 ईस्वी में पढ़ा था। इन्होंने अभिलेख को, अशोक के अभिलेख को सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेस ने पढ़ा था, 1837 ईस्वी में पढ़ा था। ये दोनों बातें याद रखनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किसको श्रीलंका भेजा था? तो अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किसको श्रीलंका भेजा था? तो किसे भेजा था, याद रखना है आपको। तो किसको भेजा था? महेंद्र को। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संघमित्रा को, यानी दोनों लोगों को भेजा गया था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। तो अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किसको श्रीलंका भेजा था? महेंद्र और संघमित्रा को, दोनों को भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया? तो अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया? याद रखना है आपको। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपगुप्त। याद रखना है आपको, नाम थोड़ा अलग हो गया है लेकिन एक ही में है, उपगुप्त। याद रखना है आपको। अशोक के किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया? तो उपगुप्त उनका नाम है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र निम्न में से कौन था? तो मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र निम्न में से कौन था? याद रखना है आपको, कौन था? तक्षशिला। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि अभी वर्तमान में पाकिस्तान में है। तो दोनों बातें याद रखनी है आपको। मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र निम्न में से कौन था? तक्षशिला। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तक्षशिला पाकिस्तान में है, फिलहाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य निम्नलिखित में से किस विद्या केंद्र से संबंधित था? तो गुरु चाणक्य टीचर थे, शिक्षक थे, या डायरेक्टली आप समझ लीजिए इस बात को। तो किस विद्या केंद्र से संबंधित है, किस विद्या के गुरु चाणक्य टीचर थे, आप समझ लीजिए ऐसी बातों को। तो तक्षशिला के। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य, उनका नाम है, निम्नलिखित में से किस विद्या केंद्र से संबंधित है? तक्षशिला से। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश के शासक के दौरान स्थानिक कौन था? तो यह स्थानिक दिया हुआ है, मौर्य वंश के शासन के दौरान स्थानिक कौन था? तो याद रखना है आपको, जिला प्रशासक इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर रहेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मौर्य वंश के शासन के दौरान स्थानिक कौन था? जिला प्रशासक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेख किस लिपि में खुदे हुए हैं? अशोक के शिलालेख किस लिपि में खुदे हुए हैं? तो पहला ऑप्शन है पाली, दूसरा है ब्राह्मी और तीसरा ऑप्शन है देवनागरी, चौथा ऑप्शन है मगधी। तो अशोक के शिलालेख किस लिपि में खुदे हुए हैं? याद रखना है आपको, ब्राह्मी लिपि में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अशोक के शिलालेख किस लिपि में खुदे हुए हैं? ब्राह्मी लिपि में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल में सीता से क्या तात्पर्य है? तो सीता एक शब्द है, मौर्य काल में सीता से क्या तात्पर्य है? क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो क्या तात्पर्य है सीता से? राजकीय भूमि से प्राप्त आय। सीता का तात्पर्य है राजकीय भूमि से प्राप्त आय। मौर्य काल की बात कर रहा हूं मैं। तो मौर्य काल में सीता से क्या तात्पर्य है? राजकीय भूमि से प्राप्त आय। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके शासन काल में डायमेकस भारत आया था? तो ये नाम है डायमेकस, याद रखना है आपको। किसके शासन काल में डायमेकस भारत आया था? तो याद रखना है आपको, किसके शासन काल में आया था? बिंदुसार। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसके शासन काल में डायमेकस भारत आया था? बिंदुसार के शासन काल में आया था डायमेकस भारत। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक का समकालीन तुर्मै कहाँ का राजा था? तो समकालीन तुर्मै कहाँ का राजा था? याद रखना है आपको, कहाँ का राजा था? मिस्र का। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसका नाम है तुर्मै। अशोक का समकालीन तुर्मै कहाँ का राजा था? मिस्र का राजा था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो कि इस वीडियो को लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, फटाफट वीडियो को लाइक कर ले, अपने दोस्तों में शेयर कर ले,
चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा हो तो। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस क्वेश्चन के पूरा हो जाने के बाद एक बार फिर से हम सभी क्वेश्चंस का वन लाइनर क्वेश्चन एंड आंसर में रिवीजन करेंगे ताकि आपको सभी क्वेश्चंस बेहतर ढंग से याद हो जाए। और सबसे लास्ट में एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, उसका आंसर आपको हमें कमेंट में देना होगा, तो बने रहिएगा आप हमारे साथ। क्वेश्चन है, मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने आकर मगध राज्य पर शासन किया? तो जो मौर्य वंश के अंत हुआ तो उसके तत्काल बाद किस वंश ने आकर मगध राज्य पर शासन किया? तो याद रखना है आपको, शुंग वंश ने। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। शुंग वंश ने मौर्य वंश के तत्काल बाद मगध राज्य पर शासन किया। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए एक बार सभी क्वेश्चंस का रिवीजन कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन था हमारा, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो याद रखना है आपको, चंद्रगुप्त मौर्य ने। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाणक्य को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो चाणक्य को अन्य कोई दूसरे नाम से भी जाना जाता था, तो किस नाम से जाना जाता था? याद रखना है आपको, विष्णुगुप्त के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? तो किसका प्रधानमंत्री था? चंद्रगुप्त मौर्य का। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? तो याद रखना आपको, कौटिल्य ने की थी। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र के किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो कौटिल्य ने जो अर्थशास्त्र की रचना की है उसको उस पर किस पहलू पे प्रकाश डाला गया है? तो थोड़ा क्वेश्चन घुमावदार है, जो कि आंसर आपको अलग दिखाई देगा। राजनीतिक पे आधारित है, याद रखना आपको, बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं। राजनीतिक जीवन पे आधारित है अर्थशास्त्र। कौटिल्य ने जो लिखा है, अर्थशास्त्र किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? राजनीतिक जीवन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे? तो कहाँ पर गुजारे? याद रखना आपको, श्रवणबेलगोला में, मैसूर में है, कर्नाटक में। दोनों बातें याद रखनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राजा की कहानी मुद्राक्षस नाटक का विषय है? तो याद रखना है आपको, किस राजा की कहानी मुद्राक्षस नाटक की विषय है? ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा, चंद्रगुप्त मौर्य इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था? मेगास्थनीज था जो यूनानी राजदूत था, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत था, तो किसके भारत में किसके दरबार में आया था ये आपको बताना है। तो याद रखना है आपको, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिका नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो याद रखना आपको, मेगास्थनीज है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंडिका नामक पुस्तक के लेखक कौन है? मेगास्थनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्राट अशोक किसका पुत्र था? तो सम्राट अशोक किसका पुत्र था? याद रखना आपको, बिंदुसार का। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो याद रखना आपको, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ, जिसको इसके सेनापति पुष्यमित्र ने हत्या कर दी थी। तो मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवानाम प्रियदर्शी था? तो याद रखना है आपको, अशोक का नाम देवानाम प्रियदर्शी था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें अशोक का नाम उल्लेख हुआ है? तो किसमें अशोक का नाम उल्लेख हुआ है? गुर्जरा में। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित में से किस धर्म को अपना लिया था? तो बौद्ध धर्म को अपना लिया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप बोलोगे कहाँ से ये नेक्स्ट क्वेश्चन? ये मौर्य साम्राज्य से तो रिलेटेड नहीं है ये क्वेश्चन, लेकिन बीच में क्वेश्चन आ गया तो मैं इस क्वेश्चन का भी आपको आंसर दे देता हूँ, जो कि मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड बिल्कुल भी नहीं है। तो हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? अगर आपके सामने आ गया है तो मैं बता ही देता हूँ इसका आंसर। 14 सितंबर को मनाया जाता है, ये याद रखना है आपको। हर साल मनाया जाता है हिंदी दिवस 14 सितंबर को। अगला क्वेश्चन था हमारा, किस स्थान के निकट प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया था? तो किस स्थान के निकट प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया था? याद रखना है आपको, धौली। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि उड़ीसा राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? तो अशोक सम्राट का। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो कौन था? याद रखना है आपको, कुणाल। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची का स्तूप किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? तो बौद्ध का। ऑप्शन नंबर, तो याद रखना है आपको, बौद्ध। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था?
तो मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम था पढ़। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अशोक के अभिलेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो किसने पढ़ा था याद रखना है आपको, जेम्स प्रिंसेप ने। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और कब पढ़ा था? 1837 ईस्वी में। तो दोनों बातें याद रखनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किसको श्रीलंका भेजा था? तो दो नाम है यहाँ पे, महेंद्र ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा और दूसरा है संघमित्रा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया? तो याद रखना है आपको, किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया था? अशोक ने उपगुप्त नाम दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र निम्न में से कौन था? उसका नाम है तक्षशिला। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य निम्नलिखित में से किस विद्या केंद्र से संबंधित था? तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तक्षशिला। ये एक शिक्षक के रूप में थे गुरु चाणक्य, जिसे आप नॉर्मल भाषा में टीचर के रूप में समझ सकते हो। तक्षशिला के केंद्र से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मौर्य वंश के शासन के दौरान स्थानीय कौन था? जिला प्रशासक। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अशोक के शिलालेख किस लिपि में खुदे हुए हैं? तो याद रखना है आपको, अशोक के शिलालेख किस लिपि में खुदे हुए हैं? ब्राह्मी लिपि में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मौर्य काल में सीता से क्या तात्पर्य है? तो मौर्य काल में सीता से क्या तात्पर्य है? राजकीय भूमि से प्राप्त आय। सीता से तात्पर्य है मौर्य काल में राजकीय भूमि से प्राप्त आय। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसके शासन काल में डायमेक्स भारत आया था? नाम दिया हुआ है यहाँ पे डायमेक्स। तो किसके शासनकाल में ये भारत आया था? याद रखना है आपको, किसके शासनकाल में आया था? बिंदुसार के। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अशोक का समकालीन नाम है तुर्मय कहाँ का राजा था? तो तुर्मय कहाँ का राजा था? समकालीन तुर्मय अशोक का मिस्र का। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने आकर मगध राज्य पर शासन किया? तो मौर्य वंश के अंत के बाद किस वंश ने आकर मगध राज्य पर शासन किया? तो याद रखना है आपको, शुंग वंश ने। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सभी के सभी क्वेश्चंस का हमने रिवीजन करा दिया। आई होप कि आपको सभी क्वेश्चंस बेहतर ढंग से याद हो गए होंगे। सबसे लास्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको हमें कमेंट में देना है, जरूर दीजिएगा। प्रसिद्ध सांची का स्तूप भारत के किस राज्य में स्थित है? तो प्रसिद्ध सांची का स्तूप भारत के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है, आंसर जरूर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो पसंद है तो वीडियो को जरूर से लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का निशान है यानी घंटे का, उसे भी क्लिक करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों मैं रोजाना इस चैनल पर डेली करेंट अफेयर, जीके, जीएस और जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड वीडियो रोजाना अपलोड करता रहता हूँ। अभी तक आपने उन सभी वीडियोज को नहीं देखा है तो लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, या फिर इन स्क्रीन पर भी आपको कुछ वीडियोज दिखाई दे रहे होंगे, आप वहाँ से उन वीडियो को देख सकते हो। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।